हाँ गाई तोड़े साहब, हाँ तो रोलर के पास खड़ा हूँ, ड्राइवर तो है नहीं। क्या नाम है? पठान। ठीक है, आप नंबर दीजिए, मैं कॉल करके देखता हूँ। अच्छा यही नंबर है? अच्छा ठीक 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 है ठीक है। हाँ पठान, हाँ ये रोलर के लिए आया था, तो आओ इसको लेके जाना है, मेरा वो काम अटका हुआ है, घर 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 करके काम करना होगा। मैं पठान, रोलर का ड्राइवर। तो मैं क्या कॉन्जूरिंग का जोकर हूँ क्या? चल ये लोडर निकाल, लेके जाना है काम में। अभी लेके चलूंगा, लेकिन मैं 2000 लगेगा और एक बाटली। 2000? मैं टाइगर, मैं लेके जाऊंगा 1000 में।